नमस्कार दोस्तों, मैं अरुण कुमार मौर्य। आज हम लोग एक पैनासोनिक का सेट देखेंगे जो कि मेरे हिसाब से 65 इंच का है या 55 इंच बोल सकते हो, और 43 में भी वही बोर्ड लग के आता है। तो उसके अंदर प्रॉब्लम यह है कि उसकी स्टैंड बाई की जो इंडिकेटर है वो लाइट नहीं आ रहा है। ठीक है, स्मार्ट टीवी है ये, स्टैंड बाई का जो लाइट है वो नहीं आता है। और पैनासोनिक के अंदर होता क्या है, जब आप चालू करोगे तो इसके अंदर कैसा है, स्टैंड बाई के जो ग्रीन एलईडी होता है वो ब्लिंक करता है, और ब्लिंक करने के बाद कुछ सेकेंड बाद वो स्टॉप हो जाता है, जिसको हम बोल सकते हैं कि स्टैंड बाई मेरा ऑन हो चुका है। ओके, तो इस फॉल्ट को आज हम लोग रिपेयर करेंगे, जो कि इसके अंदर बोल सकते हैं कि नो इंडिकेटर है। ठीक है, ये नो इंडिकेटर में है। और इसका पावर सप्लाई आप देख सकते हो कि किस तरह से है। इसका पावर सप्लाई आप देखिए, ये हैवी पावर सप्लाई लगाया हुआ है, बड़ा टीवी है। ओके, तो यहाँ पर इसका मॉडल नंबर भी लिखा हुआ है शायद से 55ES500D। तो ये मेरे साथ 55 इंच का टीवी है। मेरे पास ये सिर्फ पावर सप्लाई और बोर्ड ही आया है रिपेयर करने के लिए, क्योंकि नो इंडिकेटर में है, टेक्नीशियन का कंप्लेन है ये। और ये इसका मदरबोर्ड है। तो मदरबोर्ड ये आपको 43 इंच के अंदर भी देखने को मिल जाएगा, 50 इंच के अंदर भी देखने को मिल जाएगा, 55 इंच के अंदर देखने को मिल जाएगा ये। तो बोर्ड जो है कॉमन है। तो इस फॉल्ट को आज हम लोग रिपेयर करेंगे। जैसे कि पावर सप्लाई में आपने देखा होगा कि इसके अंदर ज़्यादा कुछ लिखा उखा नहीं रहता है, और बोर्ड के अंदर भी ज़्यादा कुछ लिखा नहीं रहता है। तो थोड़ा सा इसको रिपेयर करने के लिए मैकेनिक लोग को डिफ़िकल्टी होती है, लेकिन हम लोग आज आपको सही तरीका बताएंगे कैसे स्टेप बाय स्टेप कैसे इसको रिपेयर करते हैं। और कोई भी पैनासोनिक का सेट रहेगा तो आप आसानी से रिपेयर कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं होगा। ओके, तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। तो सबसे पहले कुछ हम लोग बेसिक जानकारी इसके बारे में ले लेते हैं कि जैसे कि आप यहाँ पर देखोगे, कुछ वोल्टेजेस इसमें वाइट मार्क करके दिया हुआ है, और साथ ही साथ उसको गोला बनाया हुआ है, सर्कल बना दिया है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हम देखते हैं SRV लिखा हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर ये 5 वोल्ट जो है स्टैंड बाई वोल्टेज है, ये आपका PS ऑन हो गया, ये ग्राउंड है, ये 16 वोल्ट है। ठीक है, और वहाँ पर देखिए LED का वोल्टेज लिखा है। ठीक है, सप्लाई वोल्टेज, और यहाँ पर LED 1 LED 2। ठीक है, और यहाँ पर जो सप्लाई होता है वो 64 वोल्ट लिखा हुआ है। तो कुछ कॉमन सी चीज़ें इसमें मार्क करके दिया है, वाइट मार्क करके। अब यहाँ पर आप सोचने वाली बात यह है कि इसमें ट्रांसफार्मर कितने हैं। आप देखिए, एक ट्रांसफार्मर यहाँ पर है, दूसरा ट्रांसफार्मर यहाँ पर है। ये दोनों ट्रांसफार्मर आपको बैकलाइट के लिए दिया हुआ है। तो ये दोनों को ट्रांसफार्मर को आपको कुछ मतलब नहीं है। अच्छा, इसके अंदर स्टैंड बाई का कोई ट्रांसफार्मर आपको इसके अंदर देखने को नहीं मिल रहा है। ठीक है, एक ही ट्रांसफार्मर है यहाँ पर जो कि प्राइमरी और सेकेंडरी को लिंक करता है, और ये सीधा प्राइमरी में है। मतलब ये आपका PFC हो गया, ये आपका लीनियर का हो गया। लेकिन लीनियर में इसने सिर्फ और सिर्फ 2 ही वोल्टेज बनाने की जिम्मेदारी लिया है। एक तो ये 16 वोल्ट पहले बनाएगा, और दूसरा ये 64 वोल्ट बनाएगा। ठीक है, तो इस ट्रांसफार्मर से आपको सिर्फ 2 वोल्ट मिलेगा। लेकिन अब यहाँ पर 5 वोल्ट कहाँ से बनता होगा, लेकिन यहाँ पर 5 वोल्ट भी लिखा हुआ है, तो 16 वोल्ट बनाएगा और 64 वोल्ट। तो 5 वोल्ट कैसे बनेगा, तो 5 वोल्ट बनाने के लिए देखिए यहाँ पर एक कॉइल लगाया हुआ है। तो पीछे कॉइल और उसका ड्राइवर होगा। देखिए, तो यहाँ पर ये ड्राइवर है और यहाँ पर एक कॉइल है। मतलब यहाँ पर एक बक कन्वर्टर बना दिया है जो कि 16 वोल्ट का इनपुट लेके और 5 वोल्ट बनाने का काम करेगा। अगर कभी भी आपको 16 वोल्ट मिल रहा है पावर सप्लाई में, अगर 5 वोल्ट नहीं मिल रहा है, तो आपको प्राइमरी में देखने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, आपको सीधा इस 16 वोल्ट को ट्रेस आउट करना है, 16 वोल्ट बन रहा है कि नहीं बन रहा है। अगर 16 वोल्ट बनता रहेगा तो सीधा ही इस सेक्शन में आ जाने का, जो कि यहाँ पर 16 वोल्ट से 5 वोल्ट बनाने का काम किया हुआ है। तो इसके लिए एक IC और एक कॉइल। अगर आपके पास अगर ये IC और IC नहीं है, तो यहाँ पर सीधी बक कन्वर्टर यूज़ कर लो, जो आपको मार्केट में हमारे पास मिलता है। समझ में आए, तो वो आप बक कन्वर्टर यूज़ करके 5 वोल्ट बना सकते हो। तो थोड़ा हैवी वाला बक कन्वर्टर यूज़ करने का, क्योंकि अगर हो सकता है इसका एम्पियर ज़्यादा हो, तो आपका जो है अगर लो वाला लगाओगे तो काम नहीं हो पाएगा। तो ठीक है, तो आप थोड़ा सा समझदारी दिखाइए यहाँ पर कि 5 वोल्ट जो है एम्पियर में थोड़ा दीजिए। ओके, तो 16 वोल्ट से 5 वोल्ट बनेगा। अब 5 वोल्ट जैसे ही बन के आपके मदरबोर्ड में जाएगा, और यहाँ पर से एक सिस्टम ऑन का सिग्नल आएगा, और उसके बाद में ही आपका 16 वोल्ट एक मॉसफेट के थ्रू रोक के रखेगा। अब पीछे अब मॉसफेट कोई दिख रहा है आपको, देखिए यहाँ पर एक मॉसफेट लगा हुआ है, जो कि इसका आउटपुट सीधा ही कनेक्टर पे जा रहा है। ठीक है, तो ये मॉसफेट से आपका ये 16 वोल्ट रोक के रखेगा। जैसे आप ऑन करोगे तो ये 16 वोल्ट जो है बाहर आएगा। ठीक है, अब चलिए हम लोग सिस्टम वाइज चेक करते हैं कि किस तरह से हम इसको काम कराएंगे। ओके, काम में लेते हैं और कैसे इसका काम होगा, बराबर। तो सबसे पहले हमको इसको ऑन करना पड़ेगा। अभी हम इसको लगाते हैं पावर इन का
यहाँ पर पीछे को सपोर्ट नहीं दिया है। अभी देखिए, अब मैं प्लग इन करता हूँ और देखते हैं इंडिकेटर आता है या नहीं आता है, क्योंकि अभी इसका सॉकेट जो है टूट गया था, तो इसको पीसीबी में कोई सपोर्ट नहीं दिया है, इसीलिए यहाँ से जो पतला एकदम दिया है तो इसलिए टूट गया। जब इसको स्क्रू लगाएंगे ना तभी ये सपोर्ट काम करता है। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग इसको लगाते हैं। और मैंने यहाँ पर डायरेक्ट वायर जंपर मार दिया हूँ। अब यहाँ पर मैंने इसको लगा दिया और सेट को भी ऑन कर दिया। आप देख सकते हो यहाँ पर कोई भी इंडिकेशन आपको देखने को नहीं मिला। अच्छा, अब ये देखने को नहीं मिला है तो आपको सिस्टम से चेक करना है। सबसे पहले हम लोग चलते हैं पावर सप्लाई में, और पावर सप्लाई में ही बेसिक वोल्टेज पहले सब चेक करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर एक प्रॉप को आपको मल्टीमीटर ग्राउंड कर लेना है। ग्राउंड करने के बाद में आपको दूसरे प्रॉप से ही सब कुछ आपको चेक कर लेना। ठीक है, तो यहाँ पर सिस्टम ऑन का कोई वोल्टेज तो फ़िलहाल तो नहीं दिख रहा है। 5 वोल्ट है क्या स्टैंड बाई? आप देख सकते हैं 5 वोल्ट स्टैंड बाई है, तो मतलब 16 वोल्ट भी आपका ये यहाँ पर 16 वोल्ट आपको देखने को नहीं मिल रहा है, बराबर। तो 16 वोल्ट आपको देखने को नहीं मिल रहा है, तो इसका मतलब है कि 16 वोल्ट कब आएगा? जब हम सिस्टम ऑन करेंगे तब आएगा, उससे पहले ही 16 वोल्ट नहीं आएगा। ठीक है, तो अब हमको क्या करना क्या है कि मल्टीमीटर का एक प्रॉप मुझे ग्राउंड कर लेना है। यहाँ पर यूएसबी पोर्ट के अंदर डालता हूँ यहाँ पर। अब ये हो गया ग्राउंड। अब दूसरा प्रॉप से मैं 16 वोल्ट पे लगा के रखता हूँ, यहाँ पर मैं लगा के रखता हूँ। ठीक है, और उसके बाद में मैं PS ऑन और 5 वोल्ट को शॉर्ट करता हूँ। अब 100 यहाँ पर 16 वोल्ट आ गया। ठीक है, मतलब आपका पावर सप्लाई सही ढंग से काम कर रहा है, बराबर। आपका जो पावर सप्लाई है वो सही ढंग से काम कर रहा है, पावर सप्लाई में कोई फॉल्ट नहीं है। जैसे ही मैं इसको हटाता हूँ, ये देखिए 16 वोल्ट आपका चला गया, ड्रॉप कर गया। ओके, तो मतलब आपका पावर सप्लाई सही तरीके से काम कर रहा है। अच्छा, अब मैं इसको देखता हूँ शॉर्ट करके कि ये लाइट आता है या नहीं आता है। तो मैं यहाँ से इसको शॉर्ट करता हूँ फिर से। देखिए लाइट यहाँ पर नहीं आया है। ओके, लाइट यहाँ पर देखने को नहीं मिला। ठीक है, अच्छा, अब यहाँ का काम यहाँ से ओपन हो जाता है, मतलब यहाँ ये काम ख़त्म हो जाता है। अब हम पूरा ट्रेस आउट करेंगे किसके ऊपर? 5 वोल्ट के ऊपर, कि 5 वोल्ट से कौन कौन से बेसिक वोल्टेज पहले स्टार्टिंग में बनते हैं वो हम लोग चेक करेंगे। ठीक है, तो चलिए हम मदरबोर्ड को पकड़ते हैं, पावर सप्लाई को थोड़ा सा साइड में कर देते हैं और मदरबोर्ड को ही पकड़ के उससे काम करते हैं। ओके, अब यहाँ पर सबसे पहले हम लोग एक बार फिर से कंफर्म करेंगे कि 5 वोल्ट आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो 5 वोल्ट यहाँ से फिर भी चेक कर लें एक बार हम लोग। तो 5 वोल्ट यहाँ बना हुआ है। अच्छा, यहाँ पर एक IC लगाई हुई है जो कि पावर मैनेजमेंट का काम करती है। अब इसके अंदर हमको 5 वोल्ट इनपुट होगा, 3.3 वोल्ट और 1.2 वोल्ट आउट होगा स्टार्टिंग में। बाकी और भी सिग्नल यही आउट करती है, लेकिन फर्स्ट हमको यही सप्लाई चेक कर लेना। ठीक है, अब 5 वोल्ट कहाँ आएगा वो हमको कंफर्म करना है कि 5 वोल्ट आएगा कहाँ। ठीक है, चलो 5 वोल्ट ही आ रहा है और इसको 3.3 वोल्ट पहले मिल गया है, बराबर। देखो 5 वोल्ट यहाँ इनपुट हो रहा है और 3.3 वोल्ट हमको यहाँ मिल गया, बराबर। अब 1.2 वोल्ट चेक कर लेते हैं। 1.2 वोल्ट देखिए 1.13 वोल्ट यहाँ पर मिल गया है। तो ये दोनों वोल्टेजेस का स्टार्टिंग में काम रहता है ये IC को बनाने का। अब ये IC अपना काम कर रही है मतलब। अच्छा, अब यहाँ से हम लोग चलते हैं, थोड़ा सा मेहनत और करेंगे और हीटसिंक को निकालेंगे। ठीक है, ये जो हीटसिंक इसके ऊपर लगा हुआ है इसको निकालेंगे। इसके लिए हम पहले प्लग बंद कर देते हैं, टीवी को बंद करके इस हीटसिंक को हमको निकालना है, बराबर। तो चलिए हम लोग इस हीटसिंक को निकाल लेते हैं। ये हमने हीटसिंक को निकाल दिया है और थोड़ा सा साफ़ सफाई भी कर देते हैं थोड़ा सा। ओके, तो साफ़ सफाई भी हमारा हो गया है। अब इसके अंदर सबसे पहले आपको जो भी कॉइलें दिख रही है इसके आपको वोल्टेजेस को बारी बारी से चेक कर लेना है कि कौन से कॉइल पे कितना वोल्ट बनेगा। ओके, तो चलिए हम लोग चलते हैं चेक करने के लिए। लेकिन उसके लिए शर्त क्या है कि आपको इसको 16 वोल्ट को इन कराना पड़ेगा किसके अंदर? मदरबोर्ड के अंदर। तो एक प्रॉप मैं यहाँ पर ग्राउंड कर लेता हूँ फिर से USB पोर्ट के अंदर डाल के, उसके बाद ही हम आगे का वोल्टेज चेक करेंगे। ठीक है, तो चलिए अब हमको सबसे पहले सब कॉइल पे वोल्टेज चेक कर लेना है कि सब कॉइल पे प्रॉपर वोल्टेज बन रहा है या नहीं बन रहा है। ठीक है, और साथ ही साथ हम इंडिकेटर को भी देखते रहेंगे, इंडिकेटर में लाइट भी कुछ आ रही है या नहीं आ रही है। अब मैं फिर से सेट को ऑन करता हूँ। ये हो गया सेट ऑन, इंडिकेटर नहीं जला है। अच्छा,
अब हम वोल्टेजेस को देखते हैं क्या वोल्टेजेस है या नहीं है। तो किसी भी कॉइल पे आपको कोई भी वोल्टेजेस देखने को नहीं मिल रहा है, ठीक है, ओके, कहीं भी आपको कोई वोल्टेज देखने को नहीं मिला, ओके। अब यहाँ पर हम चेक करते हैं कि सिस्टम ऑन और ये दोनों को शॉर्ट करके, ठीक है, अब वोल्टेजेस को हम लोग चेक करते हैं है कि नहीं है, ओके। तो यहाँ पर आपको 1.2 वोल्ट मिल रहा है, यहाँ पर आपको कुछ मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, 1.5 वोल्ट मिल रहा है, यहाँ पर बार बार छोड़ पकड़ रहा है, यहाँ पर 1.5 वोल्ट मिल रहा है, और यहाँ पर आपको 3.3 वोल्ट मिल रहा है। ये यहाँ पर आपको कोई वोल्टेज नहीं मिल रहा है, और यहाँ पर आपको 5 वोल्ट मिल रहा है। मतलब ये आपका 12 वोल्ट का है। इसको ऑन होने के लिए एक और सिग्नल चाहिए जो कि स्टैंड बाई के बाद आएगा, ओके। तो अच्छा, ये सारे वोल्टेज हमारे बन रहे हैं, मतलब कि यहाँ पर फॉल्ट वोल्टेजेस का नहीं है, ठीक है, ये बात आ रही है कि यहाँ फॉल्ट जो है वोल्टेजेस का नहीं है। अब आप थोड़ा सा ध्यान देंगे तो ये एरिया हमको थोड़ा सा रस्टी दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये एरिया हमको थोड़ा सा रस्टी दिखाई दे रहा है। आप ध्यान से देखिए कि यहाँ पर कुछ तो रस्ट लगा है, या तो ये रजिस्टर का फॉल्ट है, या तो कोई ना कोई ट्रैक जो है ओपन हुआ है, बराबर, या तो इनमें से कोई रजिस्टर का वैल्यू जो है हाई हो गया रहेगा, ठीक है। अच्छा, अब इतने दूर में क्या क्या आ रहा है, तो ये सब रजिस्टर आ रहे हैं, ठीक है। अब उससे पहले हम लोग थोड़ा सा एक सप्लाई और चेक कर लेते हैं, एमएमसी आईसी की सप्लाई, कि जो कि यहाँ पर 2 सप्लाई बनती है, 3.3 और 1.8 वोल्ट। तो वो दोनों सप्लाई यहाँ पर प्रॉपर बन रही है कि नहीं, तो इसको हमको शॉर्ट करके फिर से चेक करना पड़ेगा, कि हो सकता है इसकी सप्लाई ना बने तो भी दिक्कत आ सकता है। 1.8 है, 1.8 वोल्ट है, और 3.3 वोल्ट भी रहेगा मेरे हिसाब से। 1.8, 1.8, 1.8, 3.3 भी कहीं होना चाहिए, 1.8, देखिए 3.3 भी है, ठीक है। तो ये दोनों सप्लाई हमारा बन रहा है, फिर भी हमारी स्टैंड बाई की लाइट नहीं आ रही है। तो इतना सब काम करने के बाद भी अब हम चलते थोड़ा सा बेसिक पे। अब थोड़ा सा हम लोग क्या करते हैं कि इसको अब हम थोड़ा सा बेसिक पे जाते हैं। जो हमारा क्रिस्टल लगा होता है, यहाँ पर एक क्रिस्टल लगा हुआ, इसकी सप्लाई थोड़ा सा चेक कर लेते हैं अब बिना डीएसओ की मदद से। तो यहाँ पर क्या सप्लाई बन रही है चेक करना पड़ेगा हमको। एक प्रॉप पे हमको 1.5 वोल्ट मिल रहा है, और दूसरा जो इसका लेग है यहाँ पर, इस पे भी हमको 1.5 मिल रहा है। बीच में एक रजिस्टर लगाया हुआ है, इसके इस पर हमको 1.5 वोल्ट मिलना चाहिए, लेकिन यहाँ का वोल्टेज हमको थोड़ा सा कम दिख रहा है, ठीक है, 1.2 वोल्ट के आसपास दिख रहा है, और यहाँ पर हमको 1.5 वोल्ट मिल रहा है, बराबर। तो अब भी हम सोचते हैं कि इसको थोड़ा सा शॉर्ट करके एक बार देख लें। अदरवाइज़ यहाँ पर हम लोग चेक करेंगे कि कहाँ कहाँ 3.3 वोल्ट है और किसके बाजू में नहीं जा रहा है, किसके उस पार नहीं। जैसे यहाँ पर है, कितना है, 1.5 है, तो यहाँ पर जैसे कम वोल्टेज बन रहा है ना, तो ऐसे यहाँ पर भी चेक करें, क्योंकि ये थोड़ा सा मुझे रस्टी एरिया दिख रहा है, और हम रजिस्टर को शॉर्ट करके बारी बारी देखना पड़ेगा कितना किसका वैल्यू है, और थोड़ा बहुत इंटरचेंज रहेगा तो वो काम अपना हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग इसको ही करके देख लेते हैं कि इसका क्या कंडीशन है, ओके। तो चलिए हम लोग शॉर्ट करते एक बार, ये शॉर्ट कर दिया। अब देखिए यहाँ पर मेरा लाइट आ चुका है, ठीक है, यहाँ पर देखिए लाइट ब्लिंक कर रहा है, और लाइट ब्लिंक करना स्टार्ट होके देखिए ये सेट हमारा बंद हो गया, मतलब ये हमारा लाइट जो है ग्रीन लाइट वो बंद हो गया, बराबर। अब इसको मैं हटा देता हूँ। हटाने के बाद मेरा स्टैंड बाई का लाइट अभी भी जल रहा है, देखिए मेरा स्टैंड बाई का लाइट अभी भी जल रहा है। लेकिन अगर मैं इसको फिर से बंद करके चालू करूँगा तो क्या मेरा लाइट जलता रहेगा या बंद हो जाएगा, वो देखते हैं। देखिए ये बंद हो गया, ठीक है, समझ में आ रहा है। और साथ ही साथ मैंने इसके साथ में एक मेरा मदरबोर्ड टेस्टर का कन्वर्टर भी लगा के रखा हूँ, यहाँ पर देख सकते हो। अगर ये सेट ऑन होगा तो यहाँ पर लाइट जलेगा, ठीक है, अगर ये सेट ऑन होगा तो यहाँ पर लाइट जलेगा, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो चलिए हम लोग एक बार देख लेते हैं सेट को ऑन करके, और लाइट भी देखे साथ साथ देखेंगे कि लाइट जलता है या नहीं जलता है। चलिए चालू कर दिया सेट को मैंने, और अब यहाँ पर देख सकते हो कि स्टैंड बाई का जो लाइट है वो ब्लिंक कर रहा है, और ब्लिंक करने के बाद जब स्टैंड बाई ऑन हो गया और लाइट देखा तो जल गया, और ये स्टैंड बाई की लाइट स्टॉप हो गई, ठीक है।
मतलब यहाँ पर जो फॉल्ट है वो क्रिस्टल के आजू बाजू का ही फॉल्ट है। ओके, तो अब हम इसको देखते हैं कि क्या ये ओपन हो गया है या हाई वैल्यू हो गया है। अब हम इसको थोड़ा सा चेक कर लेते हैं रजिस्टर का वैल्यू क्या है। फ़िलहाल यहाँ पर कोई वैल्यू शो नहीं कर रहा है। ये 4.7 के आसपास जा रहा है, तो 4.7 ठीक है, 4.3 किलो ओम्स दिखा रहा है। अब इसका वैल्यू मुझे मालूम नहीं है क्या वैल्यू है, लेकिन फ़िलहाल ये शॉर्ट करने पे चालू हुआ है, तो थोड़ा सा हम 100 ओम्स का रजिस्टर यहाँ पर डाल ही देते हैं। और 100 ओम्स का रजिस्टर डालने के बाद देखेंगे कि चालू होता है या नहीं होता है। ठीक है, ये रजिस्टर को मैंने साइड में निकाल रख दिया हूँ। अब मुझे इसके अंदर 100 ओम्स का रजिस्टर डालना है। ये भी मुझे किसी यूनिक किट में से निकाल कर डालना पड़ेगा। जैसे एक किट है, इसके अंदर से देखूँगा, ट्राई करूँगा कहीं मिलता है 100 ओम्स का रजिस्टर, तो उसमें से निकाल के डालना पड़ता है। स्क्रैप रहना थोड़ा सा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि बिना स्क्रैप के काम नहीं होता है। ठीक है, ये तो 0 ओम्स दिखा रहा है। थर्टी 35 दिखा रहा है, चलेगा 34 ओम्स का डालता हूँ। कौन सा रजिस्टर था भाई? क्या इसी में बहुत सारा रजिस्टर लगा था, अपन भूल जाते कौन सा रजिस्टर लगा है। ठीक है, चलो यही वाला है। आयरन हीट नहीं था, अभी हीट किया हूँ। निकल भाई जल्दी। निकल गया, निकल गया, निकल गया। लगा है कि नहीं भाई? चलो एक बार चालू कर देखते हैं लग गया है कि नहीं लग गया है। अभी कंफर्म हो जाएगा। चालू करता हूँ मैं। लग गया है, मतलब सेट मेरा ऑन हो चुका है। ठीक है, ये देखिए सेट मेरा ऑन हो गया और यहाँ पर लाइट भी जल गया। अब हम थोड़ा सा पिक्चर भी देख लेते हैं लगे हाथ। ठीक है, पिक्चर देखेंगे ना कि नहीं देखना है? चलिए सेट को मैं ऑन करता हूँ। ये देखिए पिक्चर भी हमारा आ चुका है। ठीक है, तो ये हमारा जो सेट है वो बन चुका है। ओके, तो इस तरह से आप सही तरीके से पैनासोनिक का अपना सेट रिपेयर कर सकते हो। इसमें कुछ वोल्टेजेस आपको दिए होते हैं, बहुत सारे वोल्टेज आपको नहीं मार्क किया होता है। वो कैसा आपका तजुर्बा हिसाब से इसको ट्रेसिंग करना पड़ता है। प्लस लीकेज एरिया आपको आइडेंटिफाई करना है, कौन सा एरिया लीकेज है।
ज़्यादातर ये सब बोर्ड में जल्दी फॉल्ट नहीं आते, और आते हैं तो जल्दी निकलते नहीं, ठीक है। तो निकल जाते हैं तो बहुत खुशी होता है, नहीं निकलते हैं तो फिर दूसरा बोर्ड डाल देते हैं हम लोग। ओके, तो इस तरह से ये फॉल्ट आप रिपेयर कर सकते हो अगर ऐसा प्रॉब्लम आपके पास आया तो। बहुत सारा, आई होप कि बहुत सारा नॉलेज आपको मिला रहेगा पैनासोनिक के बोर्ड के रिलेटेड, और ऐसे ही आराम से आप रिपेयर करोगे तो रिपेयर कर पाओगे। ओके, थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।